awesomely blossoming people out there, welcome back to my channel. My name is Nirupama and I hope you all are doing great. Well, in today's video, again, it's going to be a story time video. So you guys are watching this video. I love making these videos. So here I am with another story. So if you're excited and if you want to know, keep on watching. So in today's video, we are going to talk about me going to San Francisco. Yes, it happened. And I would say that this is one of the highlights of my flying career. And this is one of the best things which happened to me during my flying days. So yes, and I love it and I cherish it. So yeah, I thought let me just share it with my lovely audience. So that's why I'm here. So ye hai baat 2014 ki. ठीक है, I was in Trivandrum, I was flying out of Trivandrum. So now what happened? One fine day, I was sleeping nicely. ठीक है, सुबह के 11 बज रहे थे, मेरे मॉम डैड भी वहीं पे थे. Now don't judge, okay, सुबह के 11 बजे तक सो गई थी मैं, मतलब 4-5 बजे वापस आई थी फ्लाइट करके. So of course that is the reason why I was awake the whole night. So that is the reason why I was sleeping till 11 o'clock. And वैसे भी मैं बहुत ज़्यादा मुझे पसंद है सोना, तो yeah, that's pretty much normal with me. So that was that. So this crew, okay, she was my senior, she was in IFE, her name is Anjali. So she came up to me and I was sleeping, she woke me up and I saw her ki yaar aap kya kar rahe ho, matlab itna taiyar ho ke. She was all dressed up, okay, unhone pura uniform pehen rakha tha, makeup kar rakha tha. So I was like, kya ho gaya, mujhe kyun utha rahe ho aap. And she was like, you know, uth uth, tujhe na mere picture click kar fatafat. मैं ना पिक्चर क्लिक करना, मतलब सो आई वाज लाइक आई वाज क्लूलेस. ठीक है, सो शी टोल्ड मी कि नहीं नहीं क्लिक माय पिक्चर. ठीक है, आई क्लिक द पिक्चर, देन आई वाज आस्किंग हर व्हाई यू आर आस्किंग मी टू क्लिक योर पिक्चर. सो फुल साइज एंड पासपोर्ट साइज पूरा उन्होंने बोला करने के लिए. तो शी टोल्ड मी कि एक कोई इवेंट वगैरह है जिसके लिए एयरलाइन बोल रहे हैं कि आप अपने पिक्चर्स भेजो, लाइक जो कैंडिडेट है, मतलब जो इंटरेस्टेड हैं, जो क्रू, वो अपने पिक्चर्स भेज सकते हैं फॉर द इवेंट. So I was like, okay, so bole, that's why I'm sending my pictures. Like, okay, fine. And unke paas itna time tha nahi kyunki 11 to already the 11 se zyada hi ho gaye the and 12 baje se pehle unko ye sare pictures mail karne the. theek hai, so unke paas time nahi tha ki wo jaake photographer ke paas jaye professional aur usse bole, matlab studio mein jaake click karwaye. So that's why wo ghar mein fatafat taiyar hoke and she asked me to click the pictures and unhone aise karke bhej diya. So my father was like, you know, why don't you send your pictures, you know, kyunki har maa baap ko apna bachcha to sabse zyada kalakar lagta hai ki beta tumhe bhi bhejna chahiye apne photos. I was like, no, I don't want to. And especially aise to nahi, otherwise she will think that, you know, dekha dekhi main kar rahi hu, to main kaha aise mujhe nahi bhejna hai. So then she only told me, you know, why don't you send your pictures? So like, यार मैंने वैसे भी तेल लगा रखा है अपने सर पे ना, तो ऐसे चंपू सी बनी हुई हूँ, मैंने अभी शार भी नहीं लिया है ये वो. सो बोले, हाउ डज इट मैटर, वेयर योर यूनिफॉर्म, पुट ऑन द मेकअप, मतलब वॉश योर फेस एंड पुट ऑन द मेकअप, अपने बाल बनाओ, बन बनाओ, वैसे भी यू नो हम जेल वगैरह यूज करते तो बाल वैसे भी चंपू जैसे हो ही जाते हैं. सो दैट्स ओके यार, एंड क्लिक योर पिक्चर्स एंड सेंड, क्या फर्क पड़ता है यार, अगर ट्राई करने में क्या जाता है. I was like, okay, मैंने कहा भाई, she is saying it, तो then there is no harm in trying, यार खुद ही बोल रहे हैं वो. सो मैं तैयार हुई, मैंने पिक्चर्स क्लिक करवाई और मैंने सेंड कर दिया. फिर मैं भूल गई, वो भी भूल गई है ना. सो आफ्टर लाइक आई थिंक 2 months आई गॉट अ कॉल अगेन. आई वॉज स्लीपिंग, इट वॉज आफ्टरनून टाइम, आई थिंक 12 o'clock और समथिंग नून. ओके, सो अगेन आई गॉट अ कॉल, अगेन आई वॉज स्लीपिंग, अगेन मैं कोई फ्लाइट करके आई थी नाइट फ्लाइट, तो मैं सो रही थी. ठीक है, सो इट वॉज अ कॉल फ्रॉम बॉम्बे. अब मुझे कैसे पता है, क्योंकि बॉम्बे का जो सिटी कोड होता है ना वो था, एंड उसके बाद इट वॉज अ लैंडलाइन नंबर. सो पहले तो मैं उठाती नहीं, मैंने कहा क्यों उठाऊँ यार, मतलब मैं अपनी नींद क्यों खराब करूँ किसी से बात करने, किसी अनजान इंसान से बात करने के लिए मैं अपनी नींद क्यों खराब करूँ. बट जब मैंने देखा बॉम्बे से लैंडलाइन नंबर है, मैं कहा हो सकता है कि बेस से कॉल हो या रोस्टिन से कॉल हो, कुछ फ्लाइट के लिए कुछ इन्फॉर्मेशन बताएं, तो आई शुड receive the call and I should talk to them. So then मैं उठी, मैंने कहा hello. Then there was this person, ठीक है, she introduced herself. So she was the grooming head, ठीक है, वहाँ पे हमारे जो headquarters था बॉम्बे में, तो grooming head थे, तो उनका call था. She introduced herself कि I'm this this and I called you up to inform you that you know you are selected for
द इवेंट विच विल बी कंडक्टेड इन सम सिटी. सो उन्होंने पहले ये नहीं बताया कि वो सैन फ्रांसिस्को में होगा, पता नहीं क्या बताया था उन्होंने, कौन सी जगह का नाम मैं भूल गई हूँ, बट देन अगेन सम रियली नाइस सिटी. ठीक है, सो शी टोल्ड मी कि यहाँ पे इवेंट होगा एंड यू विल बी गोइंग देयर, विल लेट यू नो कि वीजा के लिए कब अप्लाई करना है, कैसे करना है ये वो सो. एंड मैं तो मतलब मैं पहले सो रही थी, फिर एकदम से ना कि सिलेक्टेड, फिर मैं एकदम से मतलब नींद खुली और ये सब बातें इतना जल्दी जल्दी बोल रहे थे ना कि वो मेरे दिमाग में रजिस्टर ही नहीं हो रहा था क्या था? तो मैंने कहा ओके ओके ओके. तो मुझे बस इतना समझ में आया कि वीजा के लिए विल लेट यू नो कि कब यू हैव टू कम फॉर द वीजा थिंग, विल लेट यू नो, बस इतना समझ आया. ठीक है, एंड देन आई गॉट अप, आई वॉज जम्पिंग, देन आई वेंट टू अंजलि, आई वॉज लाइक अंजलि मेरा हो गया है सिलेक्शन, आई एम गोइंग टू आई डोंट नो विच एवर द प्लेसेस. ठीक है, दिस प्लेस जो भी प्लेस का नाम था. ठीक है, मैंने कहा आई बी गोइंग देयर, आई एम सिलेक्टेड, एंड शी वॉज रियली हैप्पी, एंड शी लाइक सी आई टोल्ड यू, कितना अच्छा किया तुमने भेज दिया. मैंने कहा थैंक यू सो मच, इट वॉज ऑल बिकॉज ऑफ, लिटरली बिकॉज ऑफ हर, अदरवाइज मैं भेजती नहीं, मैं बहुत आलसी हूँ, मुझे पता भी नहीं था एक्चुअली, काफी लोगों को नहीं पता था. सो या, सो आई वॉज द फॉर्चुनेट वन. तो फिर क्या हुआ कि आई थिंक वो कॉल आया था मुझे सितंबर या अक्टूबर मंथ में, फिर मुझे नवंबर में जाना था वीजा के लिए. तो मैं 3 बार गई थी बॉम्बे फॉर द वीजा थिंग. ठीक है, ट्रिवेंडम से, बिकॉज आई वॉज फ्लाइंग आउट ऑफ ट्रिवेंडम एंड वीजा के लिए बॉम्बे जाना था, तो 3 बार मैं गई थी वहाँ पे. एंड वी वर लाइक 4 ऑफ अस, मैं ट्रिवेंडम में से थी और 3 लड़कियां थी जो कि बॉम्बे बेस से थी. तो हम 4 लोगों को जाना था सैन फ्रांसिस्को. सो देर वॉज दिस इवेंट, सो वी हैड अ कोच शेयर विद एतिहाद एयरवेज एंड उनका एक प्रोडक्ट था विच दे वर लॉन्चिंग, बेसिक द न्यू सीट, ओके, फीचर समथिंग लाइक दैट दे वर लॉन्चिंग. तो उसके लिए यू नो द इवेंट वॉज हेल्ड इन विच प्लेस, सैन फ्रांसिस्को. ओके, एंड ऑल्सो दे वर स्टार्टिंग द डायरेक्ट फ्लाइट फ्रॉम अबू धाबी टू सैन फ्रांसिस्को, विच वॉज अगेन 16 और 17 आवर्स ऑफ फ्लाइट, राइट? तो वो जो एयरक्राफ्ट दे वर यूजिंग वॉज जेट का एयरक्राफ्ट, बोइंग 777, एंड थोड़ा सा जो क्रू था वो जेट का भी था एंड एतिहाद का मिक्स करके. सो दैट्स वाई दे वॉन्टेड जेट क्रू एंड ऑफकोर्स द एतिहाद क्रू. तो वो इवेंट पूरा उन्होंने वहाँ पे इस तरीके से किया था टू एडवर्टाइज एंड एवरीथिंग ना. सो या, सो दैट वॉज द इवेंट बेसिकली, इट वॉज ऑल अबाउट. ठीक है, सो हम लोग वहाँ पे, हमने वीजा वगैरह सब कुछ मिल गया मुझे. ठीक है, अप्लाई अप्लाई किया, 3 बार जाना पड़ा था. एंड देन उसके बाद December 1st week में मैं सैन फ्रांसिस्को के लिए रवाना हो गई. तो तब मैं दिल्ली से मैंने गई थी क्योंकि तब तक मेरा ट्रांसफर हो चुका था दिल्ली. ठीक है, तो December 1st आई थिंक मैं दिल्ली पहुंची थी एंड 1st week में मुझे सैन फ्रांसिस्को जाना था. सो मेरी फ्लाइट दिल्ली से थी, तो इट वॉज दिल्ली अबू धाबी, देन अबू धाबी टू सैन फ्रांसिस्को. अगेन मुझे 17 घंटे की फ्लाइट थी वो था, एंड आई वॉज लाइक ऑल ड्रेस्ड अप. सो बेसिकली वेन एवर यू गो फॉर एनी ऑफिशियल वर्क, सो यू हैव टू बी ड्रेस्ड अप इन द ऑफिशियल अटायर. सो यू कॉन्ट वेयर लाइक योर कम्फर्टेबल एयरपोर्ट लुक्स, नहीं होता, इट हैज टू बी द फॉर्मल लुक. ओके, सो आई वॉज वेयरिंग दीज यू नो फॉर्मल शूज, स्लेटर्स, यू नो विच आई गॉट, पेंसिल हील था उसका लिटरली. और मैंने जो आई एम नॉट अ पर्सन लाइक आई एम नॉट कम्फर्टेबल इन हील्स, नहीं कभी भी नहीं, तौबा तौबा कर ली मैंने. आई बॉट दीज ब्यूटिफुल पेयर ऑफ शूज फ्रॉम मैंगो, इतना पैसा खर्च करके. एंड आई एम से टेलिंग यू द ब्रांड एंड वाई एम सेलिंग यू दिस, बिकॉज इट हर्ट्स, बिकॉज वेन यू स्पेंड योर हार्ड एंड मनी इन टू समथिंग विच यू आर नेवर गोइंग टू यूटिलाइज, बिकॉज ओ माई गॉड, मैंने कान पकड़ लिए. ठीक है, इतना दिमाग भी नहीं था कि यू नो एक जो फ्लैट्स भी कैरी कर लो बैग में, जो हैंड बैग में, कि अगर पैर दुखे तो चेंज कर सकते हो. बाकी जो 3 क्रू थे दे वर लाइक मुझसे ज़्यादा एक्सपीरियंस थे, उन्होंने और इवेंट्स वगैरह भी कर रखे थे, ट्रैवल ज़्यादा कर रखा था, तो उन्हें पता था, तो ना एक्सपीरियंस वहाँ पे काम आता है. फिर मैं वहाँ पे गई एंड आई वॉज सो हैप्पी, बिकॉज उससे पहले मैंने सिर्फ दबाम लेवर किया था, है ना. तो दिस वॉज कहा जाए कि टेक्निकली कि हाँ एक इंटरनेशनल ले ओवर, इंटरनेशनल डेस्टिनेशन अगर मैं कहूँ तो फिर हाँ वो ये थी. काफ़ी सारी चीज़ें मुझे नहीं पता थी कि कैसे क्या. अब जैसे वहाँ पे क्या था कि जब मैं गई तो एक जो चार्जिंग के लिए ना यूनिवर्सल चार्जर होता है, बेसिकली जो प्लग्स, यू कैन गूगल इट, ओके, बेसिकली सो यूनिवर्सल चार्जर होता है जो कि उसमें सारे टाइप के प्लग, सो हर कंट्री के तो स्विच होते हैं ना अलग होते हैं. ठीक है, मुझे नहीं पता था, है ना. मुझे किसी ने इतना बताया भी नहीं, तो मैं वहां पे गई एंड मुझे अपना फोन चार्ज करना है, हाउ विल आई चार्ज, आई हैव अ नॉर्मल चार्जर. देन आई
कैन नॉट आस्क द ऑफकोर्स आई कैन आस्क बट देन बार बार मैं उसको नहीं बोल सकती ना, प्लीज दे दो मुझे, प्लीज अपना वो चार्जर दे दो. एक बार दे देगा इंसान, दो बार दे देगा, इतना मैं जानती भी नहीं हूँ किसी को, ठीक है. उसके बाद फिर मैं अपने जो उसका यूएसबी है ना, वो जो पीछे टीवी के पीछे जो होता है जहाँ पे अपना आप पेन ड्राइव अटैच कर सकते हो, तो वहां से अटैच करके फिर मैं अपना फोन चार्ज कर रही हूँ. सब उन्होंने भी दे दिया था, दे वर नाइस, बट देन यू नो आई डिडंट वांट टू लाइक पाइल ऑन कि नहीं प्लीज मेरे को ऐसा कर दो वैसा कर दो. ऑल्सो आई वॉज स्केर्ड, लाइक आई एम रियली स्केर्ड टू स्लीप अलोन, स्पेशली इन अ होटल रूम. तो वहाँ पे हमें सबको अपने इंडिविजुअल रूम्स मिले थे, तो उसमें भी मुझे डर लग रहा था कि कैसे जाके मैं बोलूँ कि मेरे साथ प्लीज, मैं क्या, कैन आई स्लीप लाइक, कैन वी शेयर द रूम आप सोने के लिए सिर्फ, यू नो, बिकॉज बहुत लोगों को अपनी प्राइवेसी भी प्यारी होती है, सब मेरी तरह बेवकूफ नहीं होते ना. तो मैंने वो भी था, तो या ये सब चीज़ें थी. एंड आई वॉज नाइफ आई वुड से दैट, बिकॉज इनिशियल डेज थे तो थोड़ा ज़्यादा पता भी नहीं था चीज़ें. बट येस, मुझे ऐसा लगता है कि मैं जब वहाँ गई तो अगर मुझे थोड़ा और एक्सपीरियंस होता इंटरनेशनल फ्लाइंग का, जो कि उस टाइम पे मुझे इतना था नहीं, क्योंकि आई थिंक मुझे तब 8-9 महीने ही हुए थे ना फ्लाई करते हुए. सो अगर मुझे होता तो मैं और ज़्यादा इंजॉय कर पाती वो डेस्टिनेशन, क्योंकि हालांकि हमने एक बस में, यू नो, जैसे होता है ना सिटी टूर का होता है कि यू पे सर्टन मनी, आई थिंक $50 वी पेड, एंड वो पूरा आपको पूरा सिटी घुमाते हैं, आप हॉल भी कर सकते हो ऐसे करके. एंड उसमें एक जगह जो था जहाँ पे जो मार्केट प्लेस था, एंड उधर जाके ना क्या कहते हैं, जो हमारा क्रू था, जो बाकी 3 लड़कियाँ थी, उन्होंने कहा था कि यू नो लेट्स गेट डाउन हियर एंड वी कैन शॉप एंड देन हम लोग वापस जा सकते हैं. आई वाज लाइक नो, आई डोंट वांट टू, बिकॉज अगेन आई वुड से स्केर्ड, बट देन एक्सपीरियंस इतना था नहीं कि कैसे उतरेंगे, कैसे वापस आएंगे होटल, एंड ये वो. सो ये बस तो डायरेक्टली होटल तक छोड़ेगी, एंड वो तो थोड़ा था वो चीज़. तो आई थिंक अगर थोड़ा एक्सपीरियंस ज़्यादा होता तो और ज़्यादा मैं अच्छे से इन्जॉय कर पाती, बट फिर भी मैंने बहुत किया. वहाँ पर जो और क्रू था एतिहाद का, सो दे वर रियली नाइस, एंड देन डिफरेंट नेशनैलिटीज़ वर देयर, एंड हाउ डिफरेंट कल्चर बेसिकली, यू नो, इन अ फॉरेन लैंड, इट वॉज ऑल टुगेदर अ डिफरेंट एक्सपीरियंस. सो या, एंड आई जस्ट फील फॉर्चुनेट कि मुझे वो मौका मिला जाने का, ठीक है. एंड या, आसानी से वीज़ा भी मिल गया मुझे US का, जो कि मैंने कोई इस्तेमाल नहीं किया उसके बाद, और मुझे लग ही नहीं रहा है कि मैं करूँगी, बट आई होप आई डू, आई रियली वॉन्ट टू. बट या, अभी जो ऐसे कोरोना टाइम लग चल रहा है तो उसमें तो ट्रैवलिंग अभी तो नामुमकिन सा लगता है, बट होपफुली सून थिंग्स विल बी फाइन, बैक इन शेप, एंड देन वी कैन थिंक ऑफ ट्रैवलिंग. बट या, दोज वर द ब्यूटिफुल मेमोरीज विच आई वॉन्टेड टू शेयर विद यू ऑल. आई होप यू पीपल लाइक इट. ऑल्सो आई वॉन्ट टू टेल यू दैट, यू नो, सी, बहुत बार क्या होता है ना, आप ये सोच के रह जाते हो कि यार पता नहीं है मेरा क्यों होगा, मुझे क्यों नहीं, क्योंकि बहुत बार आप लोग मुझे मैसेजेस करते हो ना कि मेरी नाक ऐसी है, मेरे दांत ऐसे हैं, मेरा ये ऐसा है वैसा है. सो सी, मैंने भी वही चीज़ सोचा कि यू नो मुझे क्यों सिलेक्ट करेंगे, बट फिर भी जस्ट बिकॉज अ पर्सन शी एंकरेज मी, ठीक है, एंड शी पूछ मी कि नहीं ट्राई करने में क्या हर्ज है, तो मैंने पिक्चर क्लिक करके सेंड कर दिया और लकीली मेरा हो गया, ठीक है. तो सेम वे आई टेल यू दैट, यू नो, देयर इज नो हार्म इन ट्राइंग, एटलीस्ट इंटरव्यू जाके दो तो सही भाई, क्या पता हो जाए. और इट्स नॉट जस्ट अबाउट इंटरव्यू, जो भी तुम्हारी जिंदगी में जो भी चीज़ तुम करना चाहते हो, ये सोच के करो कि नहीं मेरा शायद मुझे नहीं पता, देयर इज नो हार्म इन ट्राइंग, ओके. सो जस्ट गिव इट अ शॉट, अगर हो जाता है अच्छी बात है, और नहीं होता है तो कम से कम तुम ये तो नहीं बोलोगे कि मैंने कोशिश नहीं की. सो या, दैट्स प्रीटी मच इट, इतना ही ज्ञान देना था मुझे आज की वीडियो के लिए. So I hope you like this video. If you like this video, give this video a big thumbs up, subscribe to my channel, press the bell icon next to the subscribe button so that you will be notified next time I upload a video. Also follow me on my Instagram. Go and follow me on my Instagram. It's nirupama2kukreti. I wanted to follow me on my Instagram. So yes, shameless promotion. Hashtag. Aise hota hai na? Okay, so that's pretty much it for this video. I shall see you in my next one. Take care.